अस्सलामुअलैकुम व्यूअर्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। मैं एक और नई वीडियो के साथ हाजिर हूँ। तो अब मैं जा रहा हूँ अपने दोस्त के साथ कबीरवाला। तो चलते हैं हम कबीरवाला, तो आपको दिखाते हैं अभी कबीरवाला शहर। तो हम जा रहे हैं कबीरवाला, तो आपको दिखा रहे हैं हम चीज़ें। तो आप देख सकते हैं, दरख्त वगैरह देख सकते हैं। तो बादल बने हुए हैं, आम के दरख्त लगे हुए हैं, और आगे आप देखें तो आपको ऐसे दिखा रहे हैं हम। कितना हसीन मौसम बना हुआ है और कितनी प्यारी सब्जियां लग रही हैं। खजूर के दरख्त और ये नींबू के दरख्त हैं। तो इधर लगी हुई हैं, जो पानी लगाते हैं सब्जी वगैरह को। सीन भी आप देख रहे होंगे, भैंसों का चारा भी लगा हुआ है। तो हम पहुंचने वाले हैं अभी कबीरवाला। तो हम पहुंचे हैं कबीरवाला में। तो आप देख सकते हैं, ये है हमारी तहसील कबीरवाला, जिला खानावाल। तो ये बहुत बड़ा शहर है। आपको बाजार की तरफ हम पहुंचे हैं कबीरवाला अड्डे पे, मेन अड्डे पे। तो ये देखें, तो हम जा रहे हैं समोसे खाने। आपको साथ साथ दिखाते जा रहे हैं कबीरवाला का मंजर। सालाना मेला भी लगता है जो है कबीरवाला का मशहूर समोसे। और वो जा रहे हैं खाने। ये है टेस्टी पॉइंट होटल। यहाँ पे लगता है लक्ष्मी रानी सर्कस। जून में शादी लगती है। बहुत ही बड़ा मेला सालाना लगता है। ये देखें, आपको दिखा रहे हैं। तो चलो हम पहुंच गए हैं आगे। पहुंच गए हैं खाने दोस्त के साथ। तो हम हैं कबीरवाला में बेकसूर के समोसे खाने। Walking alone, the streets so empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for me. I've been flying from town to town. भाई खाने हैं तो आप दे पैसे ना खाओ।